बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? अल्लाह ताला के फजल करम से मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और दुआ करती हूँ कि आप लोग भी अपने अपने घरों में हंसते मुस्कुराते और सेहतमंद रहें। किचन जायका में आज हम बहुत मज़ेदार से आपको एक कहवा बनाने बता रहे हैं। ये कहवा बहुत ही मज़े का होता है और सबसे बड़ी बात क्या कहते हैं ना, आजकल सबको नज़ला बुखार खांसी जिसकी वजह से गले ख़राब है, आवाज़ बैठी हुई है, तो इसके लिए ना ये बिल्कुल परफेक्ट कहवा है। ठीक है ना, ये मैंने खुद भी इस्तेमाल करा है। अल्लाह का शुक्र है, ईद पे मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी कि मेरी आवाज़ भी नहीं निकल रही थी। पहले तो मैंने मेडिसिन वगैरह ही खाई थी लेकिन उससे मुझे फ़ायदा नहीं हुआ, तो मैंने ये कहवा पिया बना के और ये कहवा बहुत ही अच्छा था। आप सुबह शाम 2 टाइम इस कहवे को पीजिए और देखिए इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपका है ना क्या कहते हैं ना, गला वगैरह और खांसी नज़ला बलगम सब सही हो जाएगा। ठीक है, बढ़ते अपनी रेसिपी की तरफ, रेमेडी की तरफ। रेमेडी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहवा बनाने के लिए ना मैंने ये 1 कप भर के ना पानी का लिया है। ठीक है, इसे बॉईल करने के लिए रख दिया है। बॉयल जब इसमें एक बॉयल आ जाए तो आप थोड़ी सी इसमें ना ये अदरक डाल दीजिए, इसे पतले पतले है ना स्टिक करके बिल्कुल पतले पतले, ताकि जब हम इसमें डालें तो इसका जो फ्लेवर है ना अदरक का वो पानी में आ जाएगी। डाल देंगे हम एक ये दालचीनी की स्टिक है, ये डाल देंगे हम इसमें। अच्छा, ये 1 कप का कहवा है। ठीक है ना, आप अगर ज़्यादा बनाना चाहते हैं तो चीज़ों को इसी तरीके से ना बढ़ाते जाएं। ठीक है, और ये 2 अदद मेरे पास है ना लौंगे हैं, गरम मसाले की जो लौंगे होती है वो हैं, वो डाल देते हैं हम इसमें और इसको है ना अच्छा सा बॉयल आने देते हैं। अच्छा, इसी के साथ हम है ना इसमें थोड़ी सी हल्दी हल्दी ये मेरे पास रियल हल्दी है जो मैंने शायद आपको इसकी रेसिपी भी दी है, मगर इस पे बताया था कि ये कच्ची वाली हल्दी को मैंने सुखाकर और पीसा था, तो ये हल्दी हम इसमें डाल देते हैं। अगर आपके पास नहीं है ये वाली हल्दी तो आप जो रियल खानों में इस्तेमाल करते हैं वो भी डाल सकते हैं। ठीक है ना, ये हम डाल देते हैं इसमें 1 चुटकी के बराबर। अब इसको हमें ना बिल्कुल अच्छी तरह से ना पकने के लिए छोड़ देंगे। तकरीबन हम इसको इतना पकाएंगे कि हमारे पास कहवा है ना पौना कप रह जाए। ठीक है, ये अच्छा सा पकता है हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखिए हमारा कहवा बहुत अच्छा सा पक गया है। ये इसमें से तकरीबन है ना पाव कहवा हमारा है ना रह गया है, पाव कप के करीब। ठीक है ना, अब हम चूल्हे को बंद कर देते हैं और इसको है ना 1 कप में निकाल लेते हैं। अच्छा, ये देखिए हमारा कहवा बिल्कुल बहुत अच्छा सा पक गया है। ठीक है, अब हम 1 चमचा है ना शहद लेंगे। ये मेरे पास शहद है, 1 चमचा हम शहद लेंगे। जितना आपको अगर कम मीठा पसंद है तो आप कम भी डाल सकती हैं इसमें। ठीक है ना, ये मैंने फ्रिज में से निकाला है अभी, तो इस तरह से थोड़ा जमा हुआ है। ये 1 चमचा शहद लेकर हम इसमें डाल लेंगे और इसको अच्छी तरह से ना मिक्स कर लेंगे। इस चीज़ का फ्लेवर ये होता है कि बहुत अच्छा सा हो जाता है और शहद हमारा गला भी साफ़ करता है, हमारी खांसी के लिए बलगम के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। और इससे 1 कप कहवे को आप है ना सुबह 1 कप पिए और 1 ही कप है ना आप इसे शाम में पिए, 2 टाइम पिए। देखिए आपका नज़ला खांसी और बुखार में भी, क्योंकि बुखार की वजह से हमारे जिस्म में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाता है, सब चीज़ों में ये बहुत फ़ायदेमंद है। ठीक है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।